तो आखिर कितने प्लास्टिक गिलास एक इंसान को अच्छा डूबने से चलो बचा तो लेंगे? देखते हैं स्टार्टिंग करते हैं 10 कौन सा गिलास ग्लास से। सबसे अच्छा अरे है। अब यार 10 इनसे ग्लास। तो कुछ नहीं हुआ। अरे बाप रे, लेट्स ये ट्राई तो 20 गिलास। अरे यार अरे इन 20 सब से ग्लास भी मैं डूब गया। और ये 40 भी फेल हो गिलास। गया। अब अरे यार 40 ग्लास। 40 अरे गिलास भी बाप मुझे रे, डूबने से नहीं ये बचा भी पाए। फेल हो गया 80 गाइस। गिलास। लाइक करें जिसे अब लगता है जिसे 80 डूबने से ग्लास। नहीं अरे बचा बाप पाएंगे। रे, एंड ये तो सब्सक्राइब करें जिसे सबसे लगता है ज्यादा जिसे ग्लास बचा है। लेंगे। 1 2 3 एंड गो। अरे अरे भाई बाप रे, साहब इन इसको सब तो ने तो बचा इसको लिया डूबने से इसने बचा लिया। डूबने